रोटर चक लिया हमने वो वेल्डिंग करा इवनिंग हो रहा है नू पा दिया फॉर पाना सवार नहीं है खाया जी ने पता कह रहा ना भाई कैश दे दे मनु कह रहा कैश दे दे यार फिर भैन को उधर भी हो गया मैं खड़ जाना आज मैं कैश दे दे कह रहा बटे का नोट दे दिए मैं कहा तो 1000 मत चलावा फिर तो बता मैं नोट तेन ऐसे मिलेंगे मैं तुम देखने नहीं ऐसे मिलने मैं कड़क दे फिर आ भी गया कह रहा गूगल पे कर दे भैन फिर क्या बंदा हमारा तो फिर आ भी कह रहा नहीं नहीं कह रहा पहले मैं करना यार कैसे दे तो कह रहा चल यार कोई गूगल पे भी कर देगा हाँ जी मैं सेट कराया मैंने कह ना जल्दी है 1500-1600 रुपये पढ़ाई होते ये चक अपना पंडित के महा पढ़िया पंडित के महा पढ़िया रेग रखा है ये भी भैन का पैसे लाता रहोगा थोड़ा इतने भैन के लगे कितनी बनानी हो 250 रुपये 250 रुपये हैं 250 रुपये जितनी मर्जी पाँदा रहे हाँ फिर अज कैसे रहा दोबारा मार Menebak. पैसे क्या है 500 रुपये 500 जाना उसका अच्छा इस ग्रैफ आने के मदद लग जाएगी हमारी ग्रीस कर देगा